आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 643। भारत के प्रधानमंत्री द्वारा स्वतंत्रता दिवस पर हर साल भारत का ध्वज कहाँ फहराया जाता है? इसका सही आंसर होगा लाल किला। स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? 15 अगस्त को। कब मनाया जाता है? 15 अगस्त को मनाया जाता है। लाल किला किसने बनाया था? तो लाल किला आपको बनाया था शाहजहां ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी गर्म भट्टी से उत्सर्जित विकिरण होता है। देखिए इसका सही आंसर होगा अवरक्त। किसी गर्म भट्टी से उत्सर्जित विकिरण कौन सा होता है? अवरक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 645 नंबर। निम्नलिखित में से कौन सी धातु शीतल जल के साथ उग्र रूप से अभिक्रिया करती है? इसका सही आंसर क्या होगा? 645 का सही आंसर होगा बी। देखिए जो सोडियम है शीतल जल के साथ उग्र रूप से अभिक्रिया करती है। देखिए इस तरह का जब भी क्वेश्चन है आप सिंपली धातु की क्रियाशीलता याद रखिएगा। देखिए धातु क्रियाशीलता क्या होता है? सबसे क्रियाशील होता है सोडियम, फिर आता है पोटेशियम आता है, फिर आता है सोडियम, फिर कैल्शियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, जिंक, आयरन, फिर लेड आता है, फिर कॉपर आता है, फिर सिल्वर एंड गोल्ड आता है। देखिए जो इसमें से ऊपर का 3 गो है पोटेशियम, सोडियम और कैल्शियम, ये शीतल जल के साथ अभिक्रिया करते हैं। शीतल जल के साथ अभिक्रिया करते हैं, ठीक है। जो पोटेशियम, सोडियम और कैल्शियम होते हैं शीतल जल के साथ भी अभिक्रिया कर लेते हैं। और जो मैग्नीशियम होता है हमेशा गर्म जल के साथ अभिक्रिया करता है। मैग्नीशियम किससे अभिक्रिया करता है? गर्म जल के साथ अभिक्रिया करता है। अब देखिए जो एल्युमिनियम से लेकर जिंक तक है, आयरन तक, एल्युमिनियम से लेकर आयरन तक होता है, वो वाष्प के साथ अभिक्रिया करता है। वाष्प के साथ अभिक्रिया करता है। और देखिए लेड हो गया, कॉपर हो गया, चांदी हो गया एंड सोना हो गया, ये जल के साथ किसी तरह की भी अभिक्रिया नहीं करते हैं। जल के साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं, ठीक है। तो देखिए 645 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है? निम्नलिखित में से कौन सी धातु शीतल जल के साथ उग्र रूप से अभिक्रिया करते हैं? तो देखिए आपको सक्रियता श्रेणी याद रहना चाहिए। जो पोटेशियम होता है, सोडियम और कैल्शियम होता है, वो शीतल जल के साथ उग्र रूप से अभिक्रिया करते हैं। मैग्नीशियम किसके साथ अभिक्रिया करता है? जो मैग्नीशियम रहता है गर्म जल के साथ अभिक्रिया करता है। और एल्युमिनियम, जिंक और आयरन वाष्प के साथ अभिक्रिया करते हैं। तथा लेड हो गया, कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया और गोल्ड हो गया, जल के साथ किसी तरह से अभिक्रिया नहीं करते हैं। आई होप इतना आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 646 नंबर। पार्श्वनाथ जो एक क्षत्रिय और बनारस का राजा अश्वसेन का पुत्र था, वह जैन तीर्थंकर था। तो देखिए जो पार्श्वनाथ थे वह 23वां तीर्थंकर थे। पार्श्वनाथ कौन सा तीर्थंकर थे? 23वां तीर्थंकर थे, ठीक है। अगर पहला पूछे तो पहला कौन था? पहले थे ऋषभदेव। पहले कौन थे? ऋषभदेव थे। और लास्ट जो 24वां थे, 24वां कौन थे? स्वामी महावीर। लास्ट 24वां कौन थे? स्वामी महावीर थे। तो देखिए पार्श्वनाथ कौन से जैन तीर्थंकर थे? तो पार्श्वनाथ थे 23वें। 24वें कौन थे? स्वामी महावीर। और प्रथम कौन थे? ऋषभदेव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कॉपर ऑक्साइड, क्वेश्चन क्या कर रहा है? कॉपर ऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड अभिक्रिया में अपचयन अभिकारक है। देखिए अपचयन किसे कहते हैं? जब भी अपचयन होता है तो अपचयन में क्या होता है? अपचयन में होता है ऑक्सीजन की कमी। अपचयन में क्या होता है? ऑक्सीजन की कमी। ऑक्सीजन की कमी या हाइड्रोजन की वृद्धि होता है, उसको क्या बोला जाता है? अपचयन बोला जाता है। तो देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है? कॉपर ऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड अभिक्रिया में अपचयन अभिकारक है। तो देखिए कॉपर ऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड इसको अभिक्रिया कराएंगे तो क्या मिलेगा? कॉपर हो जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए अपचयन किसे कहते हैं? ऑक्सीजन की कमी, यानी कि अगर यहाँ से यहाँ हम लोग जाते हैं तो क्या होता है? ऑक्सीजन की कमी होता है या हाइड्रोजन की वृद्धि। तो इसका आंसर क्या होगा? 647 का सही आंसर होगा डी। तो देखिए कॉपर का क्या हो रहा है? कॉपर का हो रहा है यहाँ पर अपचयन। कॉपर का क्या हो रहा है? अपचयन हो रहा है, ठीक। अगर क्वेश्चन ये पूछे कि कार्बन मोनोऑक्साइड का क्या हो रहा है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड का हो रहा है उपचयन। कार्बन मोनोऑक्साइड का क्या हो रहा है? उपचयन। और उपचयन कहते हैं किसे? देखिए उपचयन में क्या होता है? ऑक्सीजन में वृद्धि होता है या हाइड्रोजन में कमी होता है, ठीक है।
तो देखिए अपचयन में क्या होता है, अपचयन में होता है ऑक्सीजन की कमी, अपचयन में क्या होता है ऑक्सीजन की कमी होता है या हाइड्रोजन की वृद्धि होता है। तो देखिए कॉपर ऑक्साइड कार्बन मोनोऑक्साइड से अभिक्रिया कर क्या बनाता है, कॉपर प्लस कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। तो कॉपर में क्या होगा, कॉपर में ऑक्सीजन की कमी हो गया, यानी कि कॉपर का अपचयन हो रहा है और कार्बन मोनोऑक्साइड का क्या हो रहा है, उपचयन हो रहा है। आई होप इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। असंतृप्त कार्बन यौगिक अत्यधिक काले धुएं के साथ ज्वाला प्रदान करते हुए ऑक्सीजन में जलते हैं। तो 648 का सही आंसर होगा सी। देखिए जो असंतृप्त कार्बन है वो पीली लौ के साथ जलते हैं। असंतृप्त कार्बन कैसे जलते हैं, पीली लौ के साथ, पीली ज्वाला प्रदान करते हैं। अगर वही संतृप्त कार्बन पूछे, संतृप्त हाइड्रोकार्बन, तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन हमेशा नीली लौ के साथ जलते हैं। संतृप्त हाइड्रोकार्बन हमेशा नीली लौ के साथ जलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं 649 नंबर। किसी गोलाकार दर्पण की फोकस दूरी होती है, तो इसका सही आंसर क्या होगा, सी। इसकी वक्रता त्रिज्या की आधी। देखिए किसी गोलाकार दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है, इसकी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 650 नंबर। पाचन के दौरान पित्त की भूमिका क्या है, तो देखिए पाचन के दौरान पित्त की भूमिका क्या होता है, वसा का पायसीकरण। 650 का सही आंसर क्या होगा, डी। पित्त कहां से स्रावित होता है, तो आपका पित्त स्रावित होता है यकृत से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 651 नंबर। देखिए 651 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, बंदूक से 12 ग्राम की गोली दागी जाती है, ठीक। द्रव्यमान कितना दिया हुआ है, एम बराबर दिया हुआ है 12 ग्राम। इसको किस में हम लोग केजी में बदलेंगे, तो एम बराबर कितना हो जाएगा, 12/1000 केजी हो जाएगा, ठीक है। गोली को बैरल से बाहर निकलने में 0.06 सेकंड का समय लगता है, ठीक है। टाइम बराबर कितना दिया हुआ है, टी बराबर 0.06 सेकंड दिया हुआ है, तथा उसकी गति 600 मीटर पर सेकेंड है। उसकी गति कितनी है, प्रारंभिक वेग बराबर कितना हो जाएगा, 600 मीटर पर सेकेंड है। बंदूक द्वारा गोली पर आरोपित बल कितना होगा, हमको ज्ञात क्या करना है, एफ ज्ञात करना है, ठीक। तो सिंपली बल एफ बराबर क्या होता है, एम इंटू ए होता है। एम का मान कितना दिया हुआ है, 12 ग्राम। इसको हम लोग केजी में बदलें तो कितना हो जाएगा, 12/1000 केजी हो जाएगा। देखिए त्वरण बराबर क्या होता है, वेग में परिवर्तन का दर को क्या बोला जाता है, त्वरण बोला जाता है। वेग में परिवर्तन का दर को क्या बोला जाता है, त्वरण बोला जाता है। तो यहाँ से हम लोग क्या लिख लेंगे, 12/1000 इंटू, देखिए v का मान कितना दिया हुआ, v बराबर 0 दिया हुआ, u का मान कितना दिया 600 मीटर सेकंड। यहाँ वेग कितना हो जाएगा, 600 मीटर पर सेकंड, 600 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। समय कितना दिया हुआ है, समय दिया हुआ है आपका 0.06 सेकंड, ठीक है। तो देखिए यहाँ से अगर हम लोग हल करते हैं तो 12/1000 हो जाएगा, बटा गुने 600 इंटू 6, ठीक। यहाँ से दशमलव हटाएंगे तो ऊपर कितना जाएगा, ऊपर 2 जीरो जाएगा। तो देखिए सिंपली क्या करते हैं, यहाँ से काट देते हैं, 2 जीरो से 2 जीरो, 1 जीरो से 1 जीरो, 6 से 2 बार में, तो यहाँ से आंसर कितना आ जाएगा, 120 न्यूटन, ठीक है। देखिए 120 न्यूटन नहीं दिया हुआ है, 1200 न्यूटन दिया हुआ है, तो इसका सही आंसर क्या होगा, 120 न्यूटन। इसका आंसर गलत दिया हुआ है, इसका सही आंसर क्या होगा, 120 न्यूटन। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, निम्नलिखित वर्गों में से किस वर्ग के प्राणी रक्त गर्म वाले होते हैं। देखिए गर्म रक्त वाले कौन कौन से प्राणी होते हैं, तो देखिए गर्म रक्त में आते हैं पक्षी, यानी कि एविज वर्ग, पक्षी वर्ग और स्तनधारी, पक्षी वर्ग और स्तनधारी। तो इसमें गर्म रक्त वाले कौन से हो जाएंगे, पक्षी वर्ग हो जाएंगे, ठीक। और देखिए जो सरीसृप है, मत्स्य और उभयचर है, हमेशा कैसे आते हैं, ये आते हैं ठंडे रक्त वाले प्राणी होते हैं। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे 653 नंबर। मणिपुर उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी। 653 का सही आंसर हो जाएगा डी, अभिलाषा कुमारी, जस्टिस अभिलाषा कुमारी, ठीक है। जस्टिस अभिलाषा कुमारी मणिपुर उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी, ठीक है। अब देखिए मणिपुर की राजधानी क्या है, मणिपुर की राजधानी है आपका इम्फाल। मणिपुर के वर्तमान में सीएम कौन है, तो मणिपुर के वर्तमान में सीएम है एन बीरेन सिंह, ठीक। और राज्यपाल कौन है मणिपुर के, तो देखिए मणिपुर के अभी वर्तमान में राज्यपाल हैं नजमा हेपतुल्ला। कौन है, नजमा हेपतुल्ला, ठीक है। क्वेश्चन क्या कर रहा था, मणिपुर उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी, अभिलाषा कुमारी। मणिपुर की राजधानी क्या है, इम्फाल। वहां के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है, एन बीरेन सिंह। और वहां के राज्यपाल कौन है, नजमा हेपतुल्ला, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा समुद्री बंदरगाह कच्छ की खाड़ी में स्थित है। तो 654 का सही आंसर होगा कांडला। जो कांडला है समुद्री बंदरगाह कच्छ की खाड़ी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 655 नंबर।
संगमरमर चिप्स पर तनु हाइड्रोक्लोरिक एसिड की क्या क्रिया होती है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा ए। जब संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या होता है? कैल्शियम कार्बोनेट होता है, CaCO3 प्लस 2NCl, CaCl2 प्लस H2O प्लस CO2 बनाता है। ठीक, अब नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। सबसे उचित विकल्प चुने। संवेग में क्या होता है? देखिए संवेग कैसा राशि होता है? जो संवेग होता है सदिश राशि होता है। संवेग कैसा राशि होता है? सदिश राशि होता है। तो सदिश में क्या होता है? परिणाम और दिशा दोनों होता है। तो 656 का सही आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, संवेग और दिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं 657 नंबर। संपीड़नों का निर्माण उस स्थान पर होता है जहां वायु दाब उच्च होता है। 657 का सही आंसर क्या होगा? सी। संपीड़नों का निर्माण कहाँ होता है? जहां पर वायु दाब उच्च होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 658 नंबर। देखिए अंकलेश्वर एक प्रसिद्ध पेट्रोलियम स्थित है जो स्थित है तो कहाँ? अंकलेश्वर पेट्रोलियम स्थल कहाँ स्थित है? गुजरात। अंकलेश्वर एक प्रसिद्ध पेट्रोलियम स्थल है जो गुजरात राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 659 नंबर। आधुनिक आवर्त सारणी में परमाणु संख्या 58 से लेकर 71 वाले तत्वों को क्या कहा जाता है? इसको बोला जाता है लैंथेनाइट। 58 से 71 वाले तत्वों को क्या बोला जाता है? लैंथेनाइट बोला जाता है। एक्टिनाइट किससे बोला जाता है? तो एक्टिनाइट आपका आ जाएगा 89 से लेकर 103 तक आ जाता है। हैलोजन किस में आता है? हैलोजन आता है 17वें वर्ग में आते हैं। हैलोजन 17वें वर्ग में आते हैं। अक्रिय गैस आपका आ जाता है 18वें वर्ग में। ठीक है, 18वें वर्ग में आते हैं। तो परमाणु संख्या 58 से लेकर 71 वाले तत्वों को क्या कहा जाता है? लैंथेनाइट कहा जाता है। अक्रिय गैस किस में आता है? अक्रिय गैस 18वें वर्ग में आता है। एक्टिनाइट किसे बोला जाता है? परमाणु संख्या 89 से लेकर 103 तक जितने भी तत्व होते हैं उसको क्या बोला जाता है? एक्टिनाइट बोला जाता है। हैलोजन आपके 17वें वर्ग में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 660 नंबर। निम्नलिखित में से किस उपनिषद में वसुदेव कुटुंबकम, यहाँ पर मिटा हुआ है वसुदेव कुटुंबकम शब्द का उल्लेख किया गया है? तो 660 का सही आंसर होगा ए, महाउपनिषद में। देखिए महाउपनिषद में वसुदेव कुटुंबकम शब्द का उपयोग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 661 नंबर। घनत्व बराबर क्या होता है? देखिए घनत्व निम्नलिखित में से किसका अनुपात होता है? तो आपका घनत्व बराबर क्या होता है? घनत्व बराबर हो जाएगा द्रव्यमान बटा आयतन। द्रव्यमान बटा आयतन को क्या बोला जाता है? घनत्व बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 662 नंबर। एम सेल में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉनों को समायोजित किया जा सकता है? तो 662 का सही आंसर क्या होगा? बी, 18। देखिए इसको निकालते कैसे? इसका फॉर्मूला होता है 2n(x²). n क्या होता है? कक्षा की संख्या। n क्या होता है? कक्षा की संख्या होता है। कक्षा आपका क्या हो सकता है? k हो सकता है, l हो सकता है, m हो सकता है, n हो सकता है। कक्षा k को हम लोग मान कितना होता है? 1 होता है। l का मान कितना होता है? 2 होता है। m का मान कितना होता है? 3 होता है। और n का मान कितना होता है? 4 होता है। तो इस फार्मूला पर हम लोग मान पुट कर देंगे। देखिए 2 हो गया, n का मान कितना हो गया? यानी कि m का मान कितना हुआ? 3 के 1 बार कर देंगे तो 2 × 9 बराबर 18 आ जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी। एम सेल में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितना होता है? 18 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 663 नंबर। जब सोडियम बाइकार्बोनेट को pH पेपर की पट्टी पर रखा जाता है तो पट्टी का रंग क्या होता है? इसका सही आंसर होगा परिवर्तित नहीं होता है। देखिए जब सोडियम बाइकार्बोनेट को pH पेपर की पट्टी पर रखा जाता है तो pH जो पट्टी रहता है उसका रंग परिवर्तित नहीं होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। 1958 में कारवोली फिल्म महोत्सव में किस मूवी के लिए नरगिस को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला था? तो इसका सही आंसर होगा मदर इंडिया। 664 का सही आंसर होगा मदर इंडिया। मदर इंडिया के डायरेक्टर कौन थे? तो देखिए मदर इंडिया के जो डायरेक्टर थे महबूब खान थे। मदर इंडिया के डायरेक्टर कौन थे? महबूब खान थे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ऊर्जा के वे स्रोत जो प्राकृतिक में बहुत लंबे समय तक जमा हुए हैं और जिनके खत्म हो जाने पर उन्हें जल्दी से बदला नहीं जा सकता है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? 665 का डी होगा। ऊर्जा के गैर नवीकरणीय स्रोत। देखिए वैसे ऊर्जा जो प्रकृति में बहुत लंबे समय तक जमा हुए हैं और जिनके खत्म हो जाने पर उन्हें जल्दी से बदला नहीं जा सकता है, इसका सही आंसर का उसको क्या बोला जाता है? ऊर्जा के गैर नवीकरणीय स्रोत। इसका एग्जाम्पल क्या आता है? देखिए इसका एग्जाम्पल हो जाएगा कोयला हो जाएगा, पेट्रोलियम हो जाएगा, ये सब किसके उदाहरण है? गैर नवीकरणीय स्रोत के उदाहरण है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 666 नंबर। देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है? एक वस्तु 4 सेकंड में 15 मीटर की दूरी तय करता है और अगले चरण में 2 सेकंड में 15 मीटर की दूरी तय करता है, तो वस्तु की औसत गति क्या होगा? तो देखिए औसत गति बराबर क्या होता है?
औसत गति, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, औसत गति। तो आपका औसत गति बराबर क्या होता है, कुल दूरी, कुल दूरी बटा हो जाएगा कुल समय। औसत गति बराबर क्या होता है, कुल दूरी बटा कुल समय होता है, ठीक। तो देखिए कुल दूरी कितना हुआ है, 15 मीटर, 15 मीटर प्लस 15 मीटर, ठीक है। और कुल समय कितना हुआ है, 4 प्लस 2, 4 सेकंड प्लस 2 सेकंड हो गया। तो यहाँ से कितना आ जाएगा, 30 मीटर आ जाएगा, और यहाँ से 6 सेकंड आ जाएगा, ठीक। तो यहाँ से कट जाएगा तो कितना आ जाएगा, 5 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा, 666 का सही आंसर होगा सी, 5 मीटर पर सेकंड में, ठीक है। तो देखिए औसत गति बराबर क्या होता है, कुल दूरी बटा कुल समय। कुल दूरी दिया हुआ है 15 मीटर प्लस 15 मीटर, और कुल समय कितना हुआ है, 4 सेकंड और 2 सेकंड। यहाँ से मान निकाल देंगे, कितना आंसर आ जाएगा, 5 मीटर पर सेकंड। देखिए जब भी इस टाइप का क्वेश्चन है, आप इसके मात्रक पर जरूर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर भी 5 दिया हुआ है, यहाँ पर भी 5 दिया हुआ है, यहाँ पर भी 5 दिया हुआ है, लेकिन जो गति का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, गति का ऐसा ही मात्रक होता है मीटर पर सेकेंड। तो इसका सही आंसर क्या होगा, मीटर पर सेकेंड। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 666 हो गया, 667 देखते हैं। प्रौद्योगिकी क्षेत्र भारत में महिला रोजगार का सबसे बड़ा नियोक्ता है। तो 667 का सही आंसर होगा डी, दूसरा। देखिए प्रौद्योगिकी क्षेत्र भारत में महिला रोजगार का दूसरा सबसे बड़ा नियोक्ता क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि किसी तत्व के नाभिक में 12 प्रोटॉन है तो यह समूह से संबंधित होता है। तो 668 का सही आंसर होगा बी। यदि किसी तत्व के नाभिक में 12 प्रोटॉन है तो यह किस समूह से संबंधित होगा, इसका सही आंसर होगा बी, दूसरे समूह से। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। गतिज ऊर्जा को व्यक्त किया जाता है, तो गतिज ऊर्जा बराबर क्या होता है, हाफ mv x² होता है। तो इसका सही आंसर होगा डी, 1/2 हाफ mv x²। देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन 670 नंबर। देखिए प्रजातियों में जीवित रहने का लाभ प्रदान कर सकता है अथवा केवल आनुवंशिक क्रम में योगदान प्रदान कर सकता है। इसका सही आंसर क्या होगा, परिवर्तन। देखिए प्रजातियों में परिवर्तन, जो प्रजातियों में परिवर्तन होता है जीवित रहने का लाभ प्रदान कर सकता है अथवा केवल आनुवंशिक क्रम में योगदान प्रदान कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भ्रूण एक विशेष तंतु की सहायता से मां के रक्त से पोषण प्राप्त करता है, इस तंतु को कहा जाता है। इसका सही आंसर होगा नाल। इसको और क्या बोला जाता है, गर्भनाल। अगर नाल ऑप्शन में ना रहे तो इंग्लिश में भी इसका नाम दिया रहता है, इसको इंग्लिश में बोला जाता है प्लेसेंटा। क्या बोला जाता है, प्लेसेंटा। तो देखिए भ्रूण एक विशेष तंतु की सहायता से मां के रक्त से पोषण प्राप्त करता है, इस तंतु को क्या कहा जाता है, नाल कहा जाता है। नाल या गर्भनाल या प्लेसेंटा कहा जाता है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, बी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 672 नंबर। 672 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, अजंता के चित्र क्या चित्रित करता है। तो इसका सही आंसर होगा जातक कथाएं। और जातक कथाएं किससे संबंधित है, बौद्ध धर्म से। बौद्ध धर्म से जातक कथाएं किससे संबंधित है, बौद्ध धर्म से। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 673। देखिए 673 क्वेश्चन क्या कर रहे हैं, 4 कोष्ठीय हृदय युक्त गर्म रक्त वाले प्राणी होते हैं, ठीक। तो देखिए गर्म रक्त वाले प्राणी कौन कौन से आते हैं, या तो पक्षी आएगा या तो स्तनधारी आ जाएगा, पक्षी या स्तनधारी। और देखिए जो पक्षी और स्तनधारी दोनों का जो हृदय रहता है कैसा होता है, 4 कोष्ठीय रहता है। कैसा रहता है, 4 कोष्ठीय रहता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, डी। 673 का सही आंसर क्या होगा, डी। स्तनधारी 4 कोष्ठीय हृदय युक्त रक्त गर्म रक्त वाले प्राणी होते हैं। देखिए जो मछली होते हैं, मछली में कैसे हृदय पाया जाता है, 2 कोष्ठीय पाया जाता है। मछली में कैसा पाया जाता है, 2 कोष्ठीय पाया जाता है। उभयचर में कैसा पाया जाता है, इसमें पाया जाता है 3 कोष्ठीय, ठीक है, 3 कोष्ठीय पाया जाता है। सरीसृप में भी कैसा पाया जाता है, 3 कोष्ठीय पाया जाता है, ठीक है। अधिकांशतः 3 कोष्ठीय पाया जाता है, लेकिन अपवाद में क्या आता है, अपवाद में आ जाएगा मगरमच्छ। मगरमच्छ आता है जिसमें 4 कोष्ठीय हृदय पाया जाता है। आई होप आपको यहाँ से क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी रॉकेट का प्रक्षेपण न्यूटन के किस नियम पर आधारित होता है। तो इसका सही आंसर होगा गति का तृतीय नियम। 674 का सही आंसर होगा बी। देखिए जो रॉकेट का प्रक्षेपण होता है न्यूटन के किस नियम पर आधारित होता है, न्यूटन के गति के तृतीय नियम पर। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 675 नंबर। विद्युतीय विकलन निम्नलिखित में से किस पर आधारित होता है। तो इसका सही आंसर होगा धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर। विद्युतीय विकलन निम्नलिखित में से किस पर आधारित होता है, धारा के ऊष्मीय प्रभाव। धारा के ऊष्मीय प्रभाव का फॉर्मूला क्या होता है, H बराबर होता है आपका I/R/T होता है, जिसमें I होता है धारा, I क्या होता है, धारा होता है, R क्या होता है, प्रतिरोध होता है, और T क्या होता है, समय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 676 नंबर। गुजरात का क्षेत्रफल कितना है।
तो देखिए गुजरात का क्षेत्रफल कितना है, 1,96,024 किलोमीटर। ठीक है, गुजरात की राजधानी क्या है, देखिए गुजरात की राजधानी गांधीनगर। गुजरात की राजधानी क्या है, गांधीनगर है। गुजरात के भी वर्तमान में सीएम कौन है, देखिए जो गुजरात के भी वर्तमान में सीएम कौन है, विजय रूपानी। विजय रूपानी है। और यहाँ के गवर्नर कौन है, राज्यपाल, तो आचार्य देवव्रत। आचार्य देवव्रत हैं। तो देखिए गुजरात का क्षेत्रफल कितना है, 1,96,024 किलोमीटर स्क्वायर है। गुजरात का राजधानी क्या है, गांधीनगर है। गुजरात का भी वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है, विजय रूपानी है। और यहाँ के राज्यपाल कौन है, आचार्य देवव्रत हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 677 नंबर। देखिए 677 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहे हैं, Fe प्लस CuSO4 को जब अभिक्रिया कराते हैं तो FeSO4 प्लस कॉपर बनते हैं। ठीक, दी गई अभिक्रिया किसका उदाहरण है, तो किसका उदाहरण है, विस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण है। देखिए विस्थापन अभिक्रिया किसे कहते हैं, विस्थापन अभिक्रिया में जो अधिक क्रियाशील धातु होता है अपने से कम क्रियाशील वाले धातु को क्या करता है, अपने से कम क्रियाशील वाले धातु को विस्थापित कर देता है। तो देखिए यह क्वेश्चन बनाने से पहले आपको धातुओं की सक्रियता श्रेणी याद रहना चाहिए। तो धातुओं की सक्रियता श्रेणी क्या होता है, अभी तुरंत बताएं। देखिए सबसे पहले आता है पोटेशियम आता है, फिर सोडियम आता है, फिर कैल्शियम आता है, मैग्नीशियम आता है, एल्युमिनियम, जिंक, आयरन, लेड, कॉपर, सिल्वर एंड गोल्ड आता है। देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है 677 नंबर, आयरन प्लस कॉपर सल्फेट मिलकर क्या बनाते हैं, आयरन सल्फेट प्लस कॉपर। तो किसका उदाहरण है, विस्थापन अभिक्रिया। और विस्थापन अभिक्रिया में क्या होता है, जो अधिक क्रियाशील धातु होता है वो अपने से कम क्रियाशील वाले धातु पर विस्थापित हो जाता है। तो देखिए इसमें क्या है, जो आयरन है, आयरन क्या है, कॉपर से अधिक क्रियाशील है। आयरन क्या है, कॉपर से अधिक क्रियाशील रहता है। तो इसमें आयरन क्या करता है, आयरन जो रहता है कॉपर सल्फेट को अपने ऊपर सल्फेट को क्या कहलाता है, विस्थापित कर देता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा। आपको ये श्रेणी कम से कम याद रहना चाहिए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पीसीए बैंकों की वित्तीय स्थिति को देख रेख का पर्यवेक्षी निकाय है, इसका पूर्ण रूप क्या होता है, पीसीए का फुल फॉर्म क्या होता है। तो देखिए 678 का सही आंसर होगा, पीसीए का फुल फॉर्म होता है प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन। तो पीसीए का फुल फॉर्म क्या होता है, प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन। तो 678 का सही आंसर हो जाएगा सी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 679 नंबर, यदि 200 न्यूटन के नियत बल से लिफ्ट द्वारा किया गया कार्य 1000 जूल है तो लिफ्ट द्वारा तय की गई दूरी क्या हो गया। तो देखिए बल बराबर क्या होता है, कार्य बराबर क्या होता है, बल गुने विस्थापन होता है। किसका किसका मान दिया हुआ है, कार्य का मान दिया हुआ है 1000 जूल दिया हुआ है। ठीक है, और देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं, दूरी ज्ञात करना है, यानी कि विस्थापन ज्ञात करना है। बल का मान कितना दिया हुआ है, बल का मान दिया हुआ है आपका 200 न्यूटन इंटू एस। तो एस बराबर सिंपली क्या हो जाएगा 1000/200, यहाँ से आ जाएगा 5 क्या आएगा, 5 मीटर आ जाएगा। दूरी का सही मात्रा क्या होता है, मीटर होता है। 679 का सही आंसर हो जाएगा ए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 680 नंबर। देखिए परमाणु संख्या 56 वाला तत्व तो किस ब्लॉक से संबंधित है। देखिए जब भी इस तरह का क्वेश्चन पूछे तो आपको सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आना चाहिए। सबसे पहले क्या आना चाहिए आपको, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आना चाहिए। तो देखिए 56 का हम लोग इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे लिखेंगे, 56 का हम लोग इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे लिखेंगे। देखिए 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d10 4p6 5s2 4d10 5p6 एंड 6s2। देखिए जब भी इस तरह का क्वेश्चन है कि परमाणु संख्या 56 वाला तो किस ब्लॉक से संबंधित है, तो लास्ट में जो भी ब्लॉक आता है वही इसका आंसर हो जाता है। तो देखिए लास्ट में कौन सा ब्लॉक आ रहा है, लास्ट में आपका आ रहा है एस ब्लॉक। तो इसका सही आंसर क्या होगा, एस ब्लॉक के तत्व है। देखिए यहाँ पे 2 2 4 6 4 10 2 12 6 18 2 20 10 30 6 36 36 2 38 38 10 48 48 2 50 और 6 56 हो जाएगा। ठीक, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 681 नंबर। कोई वस्तु 4 सेकंड में 15 मीटर और अगले 16 मीटर 2 सेकंड में चलती है तो उस वस्तु की औसत चाल क्या होगा। तो देखिए औसत चाल सिंपली क्या होता है, कुल दूरी बटा कुल समय, कुल दूरी बटा कुल समय होता है। तो कुल दूरी कितना हुआ है, कुल दूरी हुआ है 16 प्लस
15 मीटर। कुल दूरी आपके कितने हुए? 16 मीटर और 15 मीटर। और कुल समय कितना हुआ है? 4 सेकेंड प्लस 2 सेकेंड। तो यहाँ से कितना आ जाएगा? 31 मीटर बटा 6 सेकेंड आ जाएगा। तो यहाँ से हम लोग काटेंगे तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 5.17 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा। देखिए जब भी इस तरह का क्वेश्चन पूछे तो सबसे पहले आप लोग ऑप्शन पर देखिए, ऑप्शन में क्या दिया हुआ है? 6.17 मीटर पर सेकेंड हुआ है, ये तो होगा नहीं। देखिए 5.17, 5.17, 5.17 तीनों में दिया हुआ है, लेकिन इसका ऐसे मात्रा क्या दिया हुआ है? मीटर दिया हुआ है, मीटर पर सेकेंड दिया हुआ है और सेकेंड पर सेकेंड दिया हुआ है। तो देखिए जो चाल का एसआई मात्रक होता है क्या होता है? मीटर पर सेकेंड होता है। तो इसका सही आंसर होगा 5.17 मीटर पर सेकेंड। और औसत चाल बराबर क्या होता है? कुल दूरी बटा कुल समय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वेद जादुई अनुष्ठानों और वशीकरण के बारे में बताता है? इसका सही आंसर होगा अथर्ववेद। जो अथर्ववेद होता है जादुई अनुष्ठानों और वशीकरण के बारे में बताता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कौन सा तत्व समूह 17 से संबंधित नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा आर्गन। आर्गन समूह 17 से संबंधित नहीं है। समूह 17 को क्या कहा जाता है? समूह 17 को बोला जाता है हैलोजन। हैलोजन बोला जाता है। जो आर्गन होता है वो निष्क्रिय गैस होता है। आर्गन क्या होता है? निष्क्रिय गैस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 684 नंबर। एंजियोस्पर्म के प्रजनन भाग स्थित होते हैं। तो इसका सही आंसर होगा बी। एंजियोस्पर्म के प्रजनन भाग किसमें स्थित होते हैं? पुष्प में स्थित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सांद्र नाइट्रिक अम्ल और सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के मिश्रण के अनुपात में मिश्रण एक्वारेजिया कहलाता है। देखिए सांद्र नाइट्रिक अम्ल HNO3 अनुपात HCl कितना अनुपात में रहे तो इसको एक्वारेजिया कहा जाता है। इसका सही आंसर होगा 1:3। तो 685 का सही आंसर हो जाएगा आपका बी, 1:3। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 686 नंबर। जल का वाष्पीकरण होता है तो देखिए क्वथनांक बिंदु पर भी होता है, हिमांक बिंदु पर भी होता है, सभी तापमान पर। इसका सही आंसर क्या होगा? 686 का सही आंसर होगा सी। देखिए जो जल का वाष्पीकरण होता है सभी तापमान पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 687 नंबर। निम्न में से कौन एक ब्रायोफाइटा नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए। जो कारा होता है ब्रायोफाइटा नहीं होता है। ब्रायोफाइटा को और क्या बोला जाता है? तो ब्रायोफाइटा को पादप जगत का उभयचर बोला जाता है। पादप जगत का उभयचर बोला जाता है। ब्रायोफाइटा को क्या बोला जाता है? पादप जगत का उभयचर बोला जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 688 नंबर। निम्नलिखित में से कौन सा कृमि हाथी पांव का कारण होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी। जो फाइलेरियल वर्म होते हैं वो हाथी पांव का कारण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 689 नंबर। किस प्रकार का प्रजनन विशाल विविधता ला सकता है? तो इसका सही आंसर होगा लैंगिक। जो लैंगिक प्रजनन होता है वो विशाल विविधता ला सकता है। 690 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देखिए मैग्नीशियम कार्बोनेट MgCO3 के 21 ग्राम कैल्शियम में कितने अणु होंगे? तो देखिए इस तरह का जब भी क्वेश्चन पूछे सबसे पहले इसका हम लोग परमाणु द्रव्यमान निकालेंगे। तो Mg का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है? देखिए यहाँ से MgCO3 Mg का कितना होता है? Mg का होता है 24। Mg का कितना होता है? सॉरी Mg का होता है 24। कार्बन का कितना होता है? 12 होता है। ऑक्सीजन का कितना होता है? 16 होता है। लेकिन ऑक्सीजन कितना है? 3 होता है। ऑक्सीजन कितना दिया हुआ? 3 दिया हुआ। तो इसमें सिंपली 3 से गुना कर देंगे। तो 24 प्लस 12 प्लस 48 जोड़ने पर कितना आएगा? 8 2 2 4 14 2 3 4 3 7 1 8 84। ठीक। देखिए क्वेश्चन कैसे बनता है। इसका कुल द्रव्यमान कितना है? 84। ठीक है। देखिए 84 ग्राम में कितना होता है? 84 ग्राम में 1 अणु होता है। ठीक। तो 1 ग्राम में कितना होगा? 1 ग्राम हो जाएगा आपका 1/84। इस तरह 21 ग्राम में पूछ रहा है तो 21 ग्राम में कितना हो जाएगा? 1/84 × 21। तो यहाँ से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर आंसर? 0.25। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी। इसका सही आंसर क्या होगा? 0.25। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। वेग और समय का गुणनफल क्या होता है? 691 क्वेश्चन क्या बोल रहा है? वेग और समय का गुणनफल को क्या बोला जाता है? विस्थापन। तो 691 का सही आंसर क्या होगा? डी, विस्थापन बोला जाता है। 692 नंबर क्वेश्चन आते हैं। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? 1975 में। और स्थापना कहाँ हुआ था? यूएसए में हुआ था। और इसके संस्थापक कौन थे? तो देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक थे मैडम ब्लाटोस्की। कौन थे? मैडम ब्लाटोस्की थे। ठीक। मैडम ब्लाटोस्की एंड कर्नल ऑलकॉट। कर्नल ऑलकॉट थे।
देखिए थियोसॉफिकल सोसाइटी का स्थापना कब हुआ था? 1875 में हुआ था। किसने किया था? मैडम ब्लाटवस्की एंड कर्नल अल्कॉट ने किया था। और कहाँ पर किया हुआ था? यूएसए, अमेरिका में किया हुआ था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत अर्थव्यवस्था को गति देने वाला परिवहन का मुख्य साधन क्या है? तो इसका सही आंसर होगा रेलवे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उस संगठन की पहचान करें जो दिए गए समूह से संबंधित नहीं हुआ है। तो ऑप्शन में क्या दिया हुआ है? भारतीय रिजर्व बैंक मुंबई, एनआईटी वारंगल, आईएएम अहमदाबाद, आईआईएससी बेंगलोर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? भारतीय रिजर्व बैंक। देखिए जो भारतीय रिजर्व बैंक है इन तीनों से अलग है। जो ये तीनों है वो क्या है? शिक्षण स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पृथ्वी पर किसी वस्तु का द्रव्यमान 10 किलोग्राम है, पृथ्वी पर इसका भार क्या होगा? तो भार बराबर क्या होता है? भार बराबर होता है mg। ठीक है, m का मान कितना दिया हुआ है? 10 किलोग्राम दिया हुआ है। और देखिए जो गुरुत्वीय त्वरण है उसका मान कितना होता है? 9.8 होता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? 98 न्यूटन। बल कैसे मात्रक क्या होता है? 98 न्यूटन। बल या भार एक ही होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहे हैं? बंदूक से 12 ग्राम द्रव्यमान की गोली, एम का मान कितना दिया हुआ? 12 ग्राम। इसको हम लोग केजी में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा? 12/1000 किलोग्राम हो जाएगा। गोली दागी जाती है, गोली को बैरल से बाहर निकलने पर 0.006 सेकंड का समय लगता है। टी बराबर कितना दिया हुआ है? 0.006 सेकंड दिया हुआ है। इसको हम लोग और कैलकुलेशन को आसान बनाने के लिए कितना लिख सकते हैं? 6/1000 सेकंड लिख सकते हैं। ठीक है, और उसका वेग कितना दिया हुआ है? वेग दिया हुआ है आपका 3300 मीटर पर सेकंड दिया हुआ है। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है? बंदूक द्वारा बुलेट पर आरोपित बल कितना होगा? तो देखिए ये भी रिपीट क्वेश्चन है। तो बल बराबर क्या होता है? सिंपली बल बराबर होता है F बराबर क्या होता है? M इंटू ए होता है। तो देखिए M का मान कितना दिया हुआ है? 12/1000 किलोग्राम। और ए क्या होता है? वेग में परिवर्तन के दर को क्या बोला जाता है? वेग में परिवर्तन के दर को क्या बोला जाता है? त्वरण बोला जाता है। तो सिंपली वेग में परिवर्तन के दर को क्या बोला जाता है? त्वरण बोला जाता है। ठीक, 12/1000 हो जाएगा। वेग का मान कितना दिया हुआ है? तो देखिए वेग का मान दिया हुआ आपका 300 मीटर पर सेकंड। ठीक है, और समय कितना दिया हुआ? 6/1000। तो 6 यहाँ से आ जाएगा और लिखेंगे तो 1000 कहाँ चल जाएगा? ऊपर चल जाएगा। 1000 से 1000 कट गया। ठीक, 6 दूनी 12, गुना करेंगे तो कितना आंसर रह जाएगा? 600 न्यूटन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए, 600 न्यूटन। अब आते हैं 697 नंबर क्वेश्चन। लाल ग्रंथि से कौन सा एंजाइम स्रावित होता है? तो इसका सही आंसर होगा 697 का सही आंसर होगा सी, एमाइलेज कहाँ से स्रावित होता है? लाल ग्रंथि से स्रावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 698 नंबर। पारे का अयस्क है, तो पारे का अयस्क कौन सा होता है? पारे का अयस्क होता है आपका सिनेबार, HGS। जो सिनेबार होता है पारे का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 699 नंबर। सूर्य द्वारा उत्सर्जित हानिकारक विकिरण कौन सा है? इसका सही आंसर होगा पराबैंगनी विकिरण। सूर्य द्वारा उत्सर्जित हानिकारक विकिरण कौन सा है? पराबैंगनी विकिरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तांबे और जस्ते के साथ कांस्य बनाने के लिए कौन सा तत्व जोड़ा जाता है? तो 700 का सही आंसर हो गया बी, एसएन। तांबे और जस्ता के साथ कांस्य बनाने के लिए एसएन को जोड़ा जाता है।